हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्हु वसल्लम ख़ातबी नबीजीन का बताया हुआ एक ऐसा वजीफ़ा एक ऐसी आयत जो मैं शुभान के अंदर शुभानमाज़म के अंदर पढ़ने से इनशा ताला आपकी हर दिली मुराद पूरी हो जाएगी मैं आज आपके लिए जो वजीफा लेकर आया हूँ अगर आप इसको सुबह के वक़्त या दिन के किसी भी हिस्से में पाल लें तो इसके पढ़ने के इंतहाई ज़्यादा फजीलत किताबों के अंदर बयान की गई है और इसकी बरकत से अल्लाह पाक आपकी इस दुनिया में हज़ारों हाजात को पूरा फरमाएंगे चाहे वो हाजात बड़ी से बड़ी ही क्यों ना हो वो भी अल्लाह पाक पूरी फरमा देंगे आज जो आयत के बारे में मैं आपको तफसीर से कर रहा हूँ वो कौन सी आयत है कि जिसके पढ़ने से अल्लाह पाक हर काम में आसानी पैदा फरमा देते हैं लेकिन इससे पहले मैं एक दरख्वास्त भी करना चाहूँगा कि मेरी बातों को ज़्यादा ग़ौर से सुनिएगा ताकि मेरी बातों को बहुत ही अच्छे अंदाज से आप समझ सकें आप इसे शेयर करें सदक जारिया सब्सक्राइब कीजिएगा जो वजीफा मैं आपको बता रहा हूँ इसको कोई भी शख्स गाल लें तो अल्लाह ताला इसकी तमाम हजात पूरी फरमा देंगी हदीस शरीफ में आया है कि रसूल अक्रम खुमबी सल वसम ने फ़रमाया कि मैं एक ऐसी आयत जानता हूँ कि अगर लोग उस आयत को ले लें तो ये आयत लोगों को काफ़ी हो जाएगी और वो आयत ये है वैय लज मखरजा वो आयात है कि जिसके बारे में रसूल खातमनबी जी ने फरमाया कि अगर ये आयत तो लोगों को मिल जाए और लोग इसे को अपना लें तो ये लोगों को काफी हो जाएगी इसका तर्जमा कुछ इस तरह से है और जो अल्लाह से डरे अल्लाह उसके लिए नजात की राह निकार देगा और वो उसे वहाँ से रोजी देगा जहाँ से उसका गुमान तक न होगा और जो अल्लाह पर भरोसा रखते हैं तो वो उसे काफ़ी है बेशक अल्लाह अपना काम पूरा करने वाला है बेशक अल्लाह ने हर चीज़ का एक अंदाज़ा रखा है सूरह तलाक आयत नंबर दो और तीन है इन दोनों को कुरानी आयत का अजीब व गरीब किस्सा है वो फरमाते हैं कहा कि एक मरतबा कुछ लोग समंदर में कश्ती पर सवार होकर सफ़र कर रहे थे कि समंदर में एक आवाज़ देने वाले की आवाज़ आई मगर उसकी सूरत नहीं दिखाई दे रही थी कि उसने कहा अगर कोई शख्स मुझे दस हज़ार दिनार दे दे तो मैं उसको एक ऐसा वजीफा बताऊंगा कि अगर कोई कोई हालत कोई जो है मौत के करीब भी हो पहुंच जाता है मतलब ये है कि कोई ऐसा बंदा के नावजा मौत का लफ्जा आ गया के कोई ऐसा बंदा जो जितनी मर्जी मुश्किल के अंदर फंस गया है तो इस वजीफे को पढ़ेगा तो उसकी तमाम बलाएं और हलाकतें दूर हो जाएंगी मुश्किल ख़त्म हो जाएंगी मौत तो बरहक है जब आनी है जब मंजूर है तो वो आएगी उसको कोई नहीं टार सकता अल्ला वा अल्ला शरीक के इसलिए ये वो आयत है सूरह तलाक की आयत नंबर दो और तीन इसको आप लोग अगर पढ़ेंगे ज़बानी याद कर लें तो बहुत अच्छा है दिन में एक मरतबा पाल लें तो बहुत ज़बरदस्त है लेकिन महेशान के अंदर पढ़ने से इसके बहुत ज़्यादा बरक़ात हैं बहुत ज़्यादा बरकतें हैं घरों में आसानियाँ हो जाएंगी और अगर आप इसे लिख कर अपने बक्से में रखते हैं यहाँ पर आप अपने यूँ कहने के दौलत रखते हैं अपने घर की जमा पूंजी रखते हैं अपने ख़जाना रखते हैं अपनी बचत रखते हैं या अपने वैलेट में रख लेंगे बटवे में रख लेंगे तो इन शल्ला आपका वैलेट आपके कारोबार आप अपने कारोबार वाली जगह पे इसे लिख कर लटका दें आप इसे कारोबार वाली जगह के गले में रख दें इन बरकत ही बरकत होगी रिस्क में इजाफा होगा दुश्मन का वार खता होगा शतान मरदूज से बचाव होगी अल्लाह के नेक बंदे बनकर अल्लाह पर यकीन रखो अल्लाह वादुल शरीक आपकी बरकतें ही बरकतें पैदा करेंगे और जैसा कि बताया है कि सूर तलाक की आयत नंबर दो और तीन इन दो दोनों को आपने याद करना है और आयत मैंने पढ़ दिया है अल्लाह तबारकवा ताला इसमें अगर कोई मोज से पढ़ने में या आपके सुनने में या लिखने में जिस तरह की भी अगर कोई गलती कुताही हो गई हो अल्लाह तबारकवा तला आपको मुझे हम सब को बचाए और शैान मरदूस से बचाए शैतानी सोचों से बचाए शानी लोगों से बचाए शानी ख़्यालत से बचाए शतानी महफिलों से बचाए अपना नेक सच्चा का बंदा बनाए ऐसा बंदा बनाए जिस पर अल्लाह पाक उल्ला शरीक उसका प्यारा महबूब ख़ातबी जीन सल्लाम वा उसकी आल् सलाम उसके सहाबा रजवानल आल रज़ी अल्लाह तन हो सब के सब राजी हूं अम कराम राजी हूं गुनाहार हैं बंद किरदार हैं खताकार हैं माफ के तलबगार हैं या बार हमें मांगना नहीं आता बिन मांगे फरमा बार मांगना नहीं आता बिन मांगे फरमा दिलों के राज बेहतर जानते हैं या अल्लाह दिलों के राज बेहतर जानते हैं हमारे दिल की हर नए ख्वाहिशात पूरी कर हमारे दिल की हर नए ख्वाहिशात पूरी कर हमारे रिज्क में बरकत अताफरमा जिन घरों में बहन बेटियाँ बेटे बैठे उनके अच्छे नसीब कर उनके रिश्ते अच्छे कर उनके घर आप बाद कर। जो बे औलाद हैं उन्हें नेक साले उलाद अता और माफ कर। अपना पक्का बंदा बना शतान बरदू से बचा बरेला हमारी दुआओं को कबूल कर मांगना नहीं आता बिन मांगे अता फरमा दिलों के रात बेहतर जानते दिल की हर ख्वाहिशात पूरी कर आमीन या रबल आलमी चैनल को सब्सक्राइब करें गोसप सब इंटरटेनमेंट को फिर साजिद हुसैन शाह की जानब से असलकुम